Shailendra, can you please raise the volume of the video? Hello. Yeah, you can turn on the volume. यार आवाज नहीं आ रही है तुम्हारी, आपने म्यूट कर रखा है ना अपना। अनम्यूट करो, अनम्यूट स्क्रीन पे जाके अनम्यूट करो एको। अब आ रही है थोड़ी बहुत। Chair and also being as a membership chair in Eastern Deccan Chapter.
Apart from this, I'm serving as a national IT chair and a part of issue marketing committee at issue headquarters. All this happened because of my active involvement in this field. So if you are a member of issue, please be active in your charter activity. And if you are not a member of issue, please take issue membership. Because issue is providing a lot of benefits from knowledge to the networking. Issue has presence across India at 43 chapters. And we are a family of 28,000 plus members, which consists of student members as well as professional members. So there are huge networking opportunities which are waiting for you. Apart from this, there is one tab on the website, Knowledge Bank. Under the Knowledge Bank, you can get technical articles, technical blogs, technical videos, education, art history, and you can join technical groups as well. Issue is providing issue certified professional courses, and you can enroll for those courses as well. Issue is providing bi-monthly journal to all its members. Apart from this, Issue is doing a lot of webinars which you can join from your comfort zone. So if you join Issue today, you can be a part of Issue and get free ebooks for ₹25. The offer is valid till 31st of May 2020. So please join Issue today and visit www.issue.com. I'm Anil Shukla. You can connect me on LinkedIn for more info. Thank you so much. Okay, no. Kapil? जी सर बताइए। कपिल कैन यू हियर मी? हेलो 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 हाँ जी कपिल मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल अच्छे से आ रही है। वीडियो आ रहा है मेरा? बैकग्राउंड सही है पीछे का? परफेक्ट एकदम अच्छा। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं इरफान जुबेरी इशरे जयपुर चैप्टर की तरफ से इस वेबिनार में आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं।
और मुझे बड़ी खुशी है कि आप सब लोग ऐसे मुश्किल घड़ी में भी आप लोग अपने सीखने की लर्निंग की के लिए हमेशा तैयार बैठे हैं, और हम चाहते हैं कि हम लोग सब मिलके इस लॉकडाउन की स्थिति में जितना हो सके सीखें, और जब लॉकडाउन अभी थोड़ी बहुत गवर्नमेंट ने परमिशन दी है सबको सब जगह पे, तो सब लोग ध्यान से और संभल के सब लोग काम करें। इसलिए जयपुर चैप्टर की तरफ से ये वेबिनार हम लोगों ने आयोजित किया है, और इसको सपोर्ट किया है FSAI फायर सिक्योरिटी एसोसिएशन ऑफ इंडिया एंड वुमेन चेयर एंड अपने एशरे। तो मैं आपको जो हमारे आज की स्पीकर हैं मिस सोनिया महेश्वरी, उनके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन में आपको थोड़ा सा दे देता हूँ। सोनिया महेश्वरी हमारे कॉर्पोरेट एंड मोटिवेशनल ट्रेनर हैं। सोनिया जी, द मेलोडी इन नेम इज रिफ्लेक्टेड इन द नेचर एंड वॉइस ऑफ दिस ऑथर बॉर्न एंड ब्रॉड अप एट नागपुर महाराष्ट्र, ए क्वालिफाइड बैचलर ऑफ कॉमर्शियल CA इंटर एंड एक्टिवली इन्वॉल्व इन बिजनेस social and religious event besides being an homemaker. She is the national trainer of JCI India and has qualified presenter trainer course of JCI University USA. She is a practicing as a motivator, business and soft skill trainer at Jaipur in name of Simple Solution, and has conducted over 800 training session in and out of Rajasthan. Among her other associates, including being a counselor in one of the coveted Limca Book of Record event. Kefi, she loves to make impossible possible with her training, so people develop right mindset and stay positively for betterment. She is married to Rohit Maheshwari and practicing chapter accountant at Jaipur, and is blessed with two angels, Palak and Nandya. Sonia and Rohit Maheshwari are the only national trainer couple of Rajasthan JCC and among very few in India. She firmly believed, agar aapki aankhein khoobsurat hain to aapko duniya achhi lagegi, par agar aapki zuban achhi hai to duniya ko aap acche lagenge. To aapke samne pesh hai Sonia Maheshwari, agli awaaz aap sunenge. Sonia ji, please. Thank you so much. Thank you, Irfan sir, for that wonderful introduction. Amazing. Thank you so much. And I thank all the organizers for having me here today for this wonderful webinar here, which talks about the power of effective communication. So, kya aap log sab mere saath is journey ke liye tayar hain? Agar aap tayar hain, to type ready in the chat box. मैं देखना चाहती हूँ कि कितने लोग मेरे साथ तैयार हैं। आपका एक्टिव पार्टिसिपेशन ही हमें आज इस वेबिनार को बहुत अच्छी मुकाम पर लेकर जाएगा। ग्रेट, थैंक यू सो मच। सो यस, गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, दिस इज सोनिया महेश्वरी, योर कॉर्पोरेट ट्रेनर टुडे, एंड आई एम गोइंग टू टॉक ऑन द पावर ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन। Friends, it feels great and honor to be here at this forum to talk amongst you on this particular topic. And I'm sure people all across the country are participating here. So I will keep my language mixed, Hindi and English both, so that it's comfortable for everybody and we can relate to each other. So is that comfortable with you guys? If yes, give me a thumbs up. Super. Thank you so much. Right. तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम पहले बात करेंगे कि हमें आज इस सेशन जो है हमारे पास लिमिटेड टाइम है और हमें बहुत सारी बातें सीखना है, तो हम आज इस सेशन में हम क्या क्या सीखने वाले हैं पहले मैं आपको बता दूं, ताकि आप और इंटरेस्ट के साथ पूरे समय जुड़े रहें। तो पहली चीज है कि हम पहले आपकी इंडस्ट्री की बात करेंगे, आपकी इंडस्ट्री में कम्युनिकेशन कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में आपकी सेल्स कितनी इफेक्ट हो सकती है एक अच्छे पावरफुल इफेक्टिव कम्युनिकेशन के साथ। और उसके बाद हम आपको जो देने वाले आज एक तोहफा देने आए हैं, हम आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट इफेक्टिव टेक्निक्स बताने वाले हैं जिससे ना कि आप अपने लाइफ के पर्सनल रिलेशनशिप में, उसके अलावा बिजनेस में भी आप बहुत कुछ अच्छा कामयाबी हासिल कर सकते हैं।
यस लेट्स गेट सेट गो। शुरुआत करती हूँ एक बहुत ही अच्छी कहानी से, आशा करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो एक बहुत ही शानदार बादशाह थे। ये जो बादशाह जो थे उन्हें अपने ढींगे हांकने का बड़ा शौक था, पर कुछ गलतियां कर बैठे थे। तो उन्होंने एक रफूगर अपने लिए एक अपने दरबार में रख रखा था। अब रफूगर को हम क्या समझते हैं? हम रफूगर वो समझते हैं जो कपड़ा अगर फट जाता है तो उस सफाई से सिलाई करने वाले के काम आता है, वो होता रफूगर। पर ये राजा का जो ये जो बादशाह सलामत थे उनका जो ये रफूगर था वो कपड़े नहीं सिलता था, वो बातों को सिलता था। वो बातों को ऐसे सिलता था कि अगर कोई गलती से गलती आपने कर लिया, कुछ लम नहीं खाती, तो उन बातों को कितने खूबसूरत से रफू किया जाए, ये काम वो रफूगर करता था। तो वो बातों का रफूगर था। लेकिन बादशाह ऐसे ही अपना दरबार लगाकर बैठे और उन्हें लगा कि चलो आज एक नई कहानी एक नया जोश के साथ मैं अपने दरबार में सबसे बात करता हूँ। तो बादशाह दरबार चालू हुए अपनी कहानी डींग हाके और उन्होंने कहा कि आज मैं आप सबको अपने शिकार की कहानी सुनाने जा रहा हूँ। बड़े ही जोश में आगर हुए। एक बार ऐसा हुआ, ध्यान से सुनिएगा इस वाक्य को, उन्होंने कहा कि एक बार ऐसा हुआ कि मैंने आधा किलोमीटर से निशाना लगाया। ध्यान दीजिएगा, आधा किलोमीटर से निशाना लगाया जो एक हिरण को तीर मारता हुआ, तीर सनसनाता हुआ हिरण की बाईं आंख में लगकर दाएं कान से होता हुआ पिछले पैर के दाएं खुर में जा लगा। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है बट ऐसा है कि समझदारी देखिए उसकी, पूरा सेंटेंस उन्होंने कैसे बताया। बाएं आंख से लगते हुए दाएं कान से होते हुए पिछले पैर के दाएं खुर, यानी जो पैर का कोना होता है उसे खुर कहते हैं, उसमें जा लगा। अब बताइए इतनी सारी बातें बादशाह ने अगर कर ली है ना, बादशाह ने कर ली तो कौन भला उनकी बातों को समझता। सबने सोचा कि ओ ये बादशाह तो डींग मार रहा है, इसकी बात में कोई दम नहीं है। तो ना किसी ने ताली बजाई, ना किसी ने अप्रिसिएशन किया, कुछ भी नहीं। पर फिर अब रफूगर का काम शुरू हो गया। उन्हें लगा कि भाई बादशाह ने तो डींगे मार ली और बादशाह मुझे देख रहा है, तो मुझे तो उनकी बात को संवारना ही पड़ेगा। अब जो रफूगर था वो बेचारा मन मार के फिर भी जोश से हुआ और बादशाह की बात को कवर करने के लिए कहता है कि हजरत मैं इस वाक्य का चश्मा ही गवाह हूँ। कॉन्फिडेंस में लेके बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा छोटी छोटी बातों पर। कॉन्फिडेंस में वो रफूगर कहता है कि हजरत मैं इस वाक्य का एक चश्मदीद गवाह हूँ। दरअसल बादशाह सलामत जो है एक पहाड़ी के ऊपर खड़े थे, हिरण काफी नीचे था और हवा भी मौसम की चल रही थी, वरना आधे किलोमीटर से दूर कोई तीर भला कैसे चलता है। और जहां तक बात है कान आंख और खुर की, जी सोनिया मैम आपकी आवाज कट रही है बहुत ज्यादा, क्या नेटवर्क इशू आ रहा है? प्लीज इसको एक बार देखिए, बहुत ज्यादा कट रही है, बहुत ज्यादा कट रही है, समझ में नहीं आ रहा। सर अब आवाज ठीक आ रही है? हाँ अब आ रही है मैम, अब आ रही है। अब ठीक आ रही है? चलिए हाँ। सर हो सकता है वो लाइट का कोई इश्यू रहा हो इसमें, अब एकदम क्लियर है? देखिए चैट बॉक्स में लोगों के मैसेज भी आ रहे हैं। हाँ अभी क्लियर आ रही है शायद। चलिए सो क्योंकि शायद साउंड का कुछ इशू आ रहा था तो मैं दोबारा एक बार कहानी शुरू करती हूँ। कहानी से शुरू कर रही थी कि एक बादशाह जो है ऊपर दरबार लगाकर बैठे थे। बादशाह को बड़ी ही डींगे मारने की आदत थी
और बादशाह को लगता कि भाई कुछ सुनाओ मैं आज, तो आज वो अपनी शिकार की कहानी सुनाने के लिए अपने दरबार में सारे लोगों को लेकर बैठे और बड़े ही जोश में आकर बोले कि एक बार ऐसा हुआ कि मैंने आधे किलोमीटर से निशाना लगाया और एक तीर जो है एक हिरण को ऐसा मारा कि तीर सनसनाता हुआ, ध्यान दीजिएगा, तीर सनसनाता हुआ हिरण की बाई आंख में लगकर दाएं कान से होता हुआ पिछले पैर के दाएं खुर में आ गया। तो यानी पांव के ऊपर जो छोटा सा हिस्सा होता है उसे खुर कहते हैं हिरण के। अब सोचिए कि बादशाह ने इतना बड़ा डायलॉग तो दे दिया और अब जनता जो है उसे इतना आसानी से मानती। जनता ने सोचा कि भाई ये तो डींगे हाँक रहे हैं, कोई मजा तो आया नहीं, ना किसी ने अप्रिशिएट किया ना किसी ने ताली बजाई। पर जो बादशाह जो है बड़े आंखों से टकटकी लगाकर अपने रफूगर को देख रहा था, क्योंकि बादशाह के दरबार में एक रफूगर था। उस रफूगर का काम ऐसा था कि वो कपड़े नहीं सिलता था, वो बातों को सिलता था। मैम अभी भी वॉइस कट रही है, मुझे ख्याल से वीडियो आप बंद करके बोलेंगे क्या अच्छा आएगा, बहुत कट रही है, लोगों के मैसेज आ रहे हैं चैट बॉक्स में, एक्चुअली बहुत ज्यादा कट रही है। हेलो, हाँ सही किया ना, टोक दिया, आवाज कट रही थी बार बार। हाँ मैंने भी किया, इसलिए मैंने फिर मैसेज दो चार किए थे, उन्होंने शायद देखा नहीं तो मैंने जानबूझ।
Yes, everybody. Yes, ma'am. अब आ रही है आवाज. Yes, ma'am. मैं दूसरे लैपटॉप पे शिफ्ट हो गई. Okay, ma'am, yes, I would clear. Request you to please, ma'am, I would request you please disconnect from one device. If you keep on both device, it will give echo. Please disconnect from one device. Sure. So is it fine now? Better, ma'am. Yes, ma'am, better. Okay. तो चलिए हम यही मान के चलते हैं कि हम अभी शुरू कर रहे हैं. So yes, everybody. Great, I am back again with a bang on start. और अब हम दोबारा शुरू करते हैं. हम इस सेशन में हम क्या सीखने वाले हैं, हम पहले इसकी बात कर ले कि हम पहले आपकी इंडस्ट्री की कुछ बात करेंगे और उसके बाद फिर हम आपको एक स्पेशल गिफ्ट देने वाले हैं कि आप अपने पर्सनल लाइफ में, अपने पर्सनल रिलेशनशिप में, आपके पर्सनल बिजनेस में आप अपनी सेल्स को कैसे बढ़ा सकते हैं हमारी दी हुई कुछ इफेक्टिव कम्युनिकेशन टेक्निक्स के द्वारा. यस. So once again, I welcome you all to this wonderful workshop, webinar on power of effective communication. Since we said that we have people all across the country and everybody is interested to learn, so we are going to keep the medium of language with both things, Hindi and English both itself. Yes? So are you ready? Can I hear it from the panelists once? Ab awaaz saaf hai, clear hai, sab acha hai? Yes, ma'am. It is much better. Much better. अभी भी clear नहीं है sir. तो laptop ही change कर दिया मैंने. नहीं यार, it is much better now. Very nice. Perfectly. Right. So we were on a story and I'd like to take you back to a story. अब मैं उसको थोड़ा संक्षिप्त में बता देती हूँ कि बहुत पहले एक बादशाह थे और उस बादशाह को बहुत शौक था कि अपनी डींगे हांकने का. उन्होंने अपने दरबार में एक रफू घर रख रखा था और वो रफू घर जो है वो कपड़े नहीं सिलता था, वो बातों को सिलता था. आई रिपीट, ये रफूगर थोड़ा स्पेशल रफूगर था, ये कपड़े नहीं बातें सीलता था. तो एक बार ऐसे ही बादशाह दरबार लगाकर अपने शिकार की कहानी बता रहे थे. बड़े ही जोश में आकर बोले कि एक बार ऐसा हुआ कि मैंने आधे किलोमीटर से निशाना लगाया और ऐसा लगाया कि एक हिरण को तीर मारा तो वो तीर सनसनाता हुआ हिरण की बाई आंख में लगकर दाएं कान से होता पिछले पैर के दाएं खुर में जा लगा. अब ध्यान दीजिएगा छोटी छोटी बातों पर कि कैसे उन्होंने अपनी डींगे हांकी. पर अब उनकी बातों को सुनकर सबको ऐसा लगा कि बादशाह क्या बोल रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा, फालतू डींगे हांक रहे हैं. बहुत अजीब सी सबको ऐसी इच्छा नहीं हुई कि उनको ताली मारे या उनके बोलने पर या फिर अप्रिशिएट करें. तो राजा बड़े बेसब्री से अपने रफूघर की तरफ देखने लगा कि भाई अब तुम मेरी बातों को संभालो. अब बेचारा रफूघर भी क्या करता, बादशाह जो ठहरे बात को संभालनी थी. तो रफूघर खड़ा हुआ और उन्होंने कहा, हजरत मैं इस वाक्य का चश्मदीद गवाह हूँ. दरअसल बादशाह सलामत एक पहाड़ी के ऊपर खड़े थे, हिरण काफी नीचे था, हवा भी मुआफिक ही चल रही थी, वरना आधे किलोमीटर दूर से भला कोई तीर कहाँ चलता. और जहां तक बात आंख कान और खुर की है तो मैं अर्ज करता हूं कि जिस वक्त वो तीर लगा उस वक्त हिरण दाएं खुर से अपना दाया कान खुजा रहा था. अब जैसे ही रफूघर ने ये बात कही वैसे ही सारे लोग जो हैं एकदम से कन्विंसिंग मोड में आ गए, बहुत खुश हो गए और तालियां देने लगे. तो जनाब बात ऐसी है कि चाहे कितनी भी खराब बात हो पर हमारे पास रफूगर हर किसी के पास तो है नहीं, पर हाँ हम अगर शुरू से ही बातों को इतने अच्छे से कहें तो हमारे को जीवन में रफूगर की जरूरत ही ना पड़े. तो चलते हैं समझने के लिए कुछ आपके बीच की आपकी ही कुछ बातें. हम बात करेंगे अंडरस्टैंडिंग की. लाइफ में हम जब भी किसी को अच्छे से समझते हैं तो हमें उसकी बातों को समझना या हमें उसके स्वभाव को समझना या उसे कौन सी बात अच्छी लगेगी ये बताने में ज्यादा दिक्कत नहीं आती. इसे टेक्निकली भाषा में कहते हैं पीपल स्किल. कहने का मतलब ये कि यू अंडरस्टैंड व्हाट आई वांट एंड आई अंडरस्टैंड व्हाट यू वांट. सो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरीबडी ऑफ अस टू अंडरस्टैंड दैट इफ आई वेरी वेल अंडरस्टैंड व्हाट द अदर पर्सन I will be able to offer him better sales.
फॉर एग्जाम्पल फर्ज कीजिए कि आपके जो सेल्स शोरूम है वहां पर कोई कस्टमर आता है. अभी तो लॉकडाउन के बाद अगर कोई कस्टमर आता है तो वैसे ही बड़ी खुशी होती है. सेल्स स्टाफ आपने को भी ट्रेन कर ही रखे होंगे और अब जो है सेल्स स्टाफ जो है सुपर एक्साइटेड है. बहुत दिन हो गए कुछ काम नहीं हुआ है तो अब उसके मन में आ रहा है कि बस अब जो भी आए वो सेल करा के ही जाए. चलिए जनाब, तो अब एक सेल्स स्टाफ जो है, अगर एकदम अज्यूम कीजिएगा इस बात को कि एक सेल्स स्टाफ जो है आपके शॉप में वो इतना खूबसूरती से बोलता है, जितनी जो बात ऐसे बोलता है उसको जो करने का तरीका है वो इतना अच्छा होता है कि सामने वाले का दिल जीत लेता है. सुपर पॉजिटिव है, सुपर एक्साइटेड है, सुपर एंथुजियाज्म. चलिए जनाब, अब लॉकडाउन के बाद जैसे ही कोई कस्टमर आया, अब कस्टमर आने को COVID-19 से अब कस्टमर जो है दिमाग में पहले से ही ट्रेंड आइडिया लेकर आएगा. ट्रेंड आइडिया यानी ट्रेंड आइडिया ऐसे लेकर आएगा कि वो अपने दिमाग में पहले से फिट कर आएगा कि मुझे शॉप में जाना है बिना कुछ हाथ लगाए, ऐसे ऐसे जाना है और मुझे जो है सेल्समैन को ये क्लियर क्लियर बोलना है. ठीक है, अब मिस्टर एक्स मान लीजिए आते हैं और ऐसा क्लियर क्लियर बोल देते हैं, पर वो जो आपके सेल्स स्टाफ है वो केवल और केवल एक्साइटेड है क्या बोलने के लिए कि भाई ये प्रोडक्ट है, वो प्रोडक्ट है, ये इतना अच्छा है, इसमें ये टेक्निकल अच्छाई है, ये फलाना ब्रांड है, ये वहां का है, ये यहाँ का है. बट अब हो क्या रहा है, कहाँ मिसिंग हो रहा है, हम ये नहीं समझ रहे कि हमसे लेने के लिए आया है अल्टीमेटली व्हाट एग्जैक्टली वांट्स. हम उसे इधर उधर की चीजें दिखाकर उसके दिमाग में ये है कि मैं उसकी बात नहीं समझ रहा. He is becoming judgmental that probably मेरी मन की जो इच्छा है कि मुझे जो प्रोडक्ट चाहिए शायद नहीं मिल सके. And this will take up his make up his mind कि I think यहाँ मुश्किल है और कोविड की वजह से मुझे ज्यादा देर अब खड़े नहीं रहना है तो चलो मैं कहीं और जाता हूँ. But unfortunately ऐसा किसी के साथ नहीं होना चाहिए. हमारा सेल्स स्टाफ इतना ट्रेंड होना चाहिए कि उसे व्यक्ति के हाव भाव से, बॉडी लैंग्वेज से, ऑब्जर्वेशन से हर वो चीज समझ आनी चाहिए जो सामने वाले के दिमाग में है. उसे उसको देखते से ये परख लेना चाहिए कि व्हाट डज दिस पर्सन वांट. चलिए अब एक बात बताइए कि अगर किसी को शादी करनी है, शादी के समय हम लड़की देखने जाते हैं और हम चलिए बायोडेटा तो हमारे पास पहले से होता ही है, पर फिर भी हम जाकर एक कोशिश करते हैं, एक पहल करते हैं कि हम अच्छे से समझे कि जो सामने लड़का या लड़की है वो किस तरह के हैं, उनके नेचर समझने की कोशिश करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि क्या ये हमारे लाइफ में हमारे एडजस्ट हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे. तो व्हाट आर यू ट्राइंग टू डू. जब हम इस तरह की समझने की कोशिश कर रहे होते हैं तो हम अंडरस्टैंडिंग कर रहे होते हैं whether you are the right person to be in my life, whether you are the right person, will you be able to adjust in my life with my family. That's the whole scene. Jab hum personal life ke liye aisa sochte hain to waise hi hame apne business ke liye bhi sochna chahiye. Ab baat aage badhti hai. Ab kabhi kabhar aapke sath I'm sure kabhi na kabhi ek aisa experience hua hi hoga ki aapne jo services और सामने वाले को जो है बहुत कंप्लेंट्स रहे होंगे. कंप्लेंट्स इन द सेंस भाई एक दो रही होगी पर उसने बढ़ा चढ़ा के तीन चार, और एक दिन सर फोन आता है आपके पास कि सर नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, इतने टाइम आपने बोला था और ये काम अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ. और अब क्या हो रहा है, उसका गुस्सा बढ़ते जा रहा है, उसका पारा बढ़ते जा रहा है और वो बोले जा रहा है, बोले जा रहा है, बोले जा रहा है. पर एक बात बताइए, इस उसका पारा का भी मूड खराब है ऐसा मान लेते हैं और आपने भी ऐसा ही जवाब दे दिया तो होने क्या वाला है, आप चिल्ला रहे, वो भी चिल्ला रहा है, एंड कंक्लूजन नहीं निकल. तो अब हमें क्या करना, आज का जो चीज है आई वुड लाइक टू शेयर दैट आई ऑलवेज सजेस्ट अग्री टू डिसएग्री. क्या मतलब,
जब आपको सिर्फ एक बार सामने वाले को ये कहना है आई अग्री सर, और जैसे ही आप अग्री बोल देते हैं वो एक बार शांत हो जाता है कि हाँ मैंने सामने वाले को अपनी गलती रियलाइज करा दी। बट ऐसा नहीं है, आई एम श्योर आपकी तरफ से भी कोई बात होगी रखने के लिए, तो पहले तो आपने अग्री कर लिया, पहले अग्री कर लिया कि यस लेकिन फिर या कहिए ओके आई अग्री टू यू सर बट आई हैव अ पॉइंट प्लीज ट्राई एंड अंडरस्टैंड, और फिर अपनी बात देगी। तो समटाइम्स यू हैव टू अग्री टू डिसअग्री टू मेक थिंग्स बेटर। आई एम श्योर आपके एक्सपीरियंस में आप ऐसा खुद भी कर चुके होंगे, बट उन लोगों के लिए जो न्यू कमर्स है या न्यू बडिंग यू नो सेल्स में है, जो नए नए आए हैं उनके लिए कुछ अच्छी शेयरिंग है। राइट नाउ दिस इज अ वंडरफुल स्लाइड और मुझे ये बहुत ही ज्यादा पसंद। कई बार हमारे लाइफ में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं आते हैं, इनफैक्ट चलते हैं हमें आने से या उनकी प्रेजेंस से उनके बोलने के तरीके से एक यू रियली लाइक टू बी इन द कंपनी ऑफ दोस पीपल। लोगों के अंदर कुछ ऐसी मैग्नेटिक फोर्स होती है कि वो कुछ लोगों को ऑटोमेटिकली अपनी तरफ खींच लेते हैं। आन किसी पार्टी की शान होते हैं क्योंकि इनके निराला होता है। पर ऐसा क्या खास होता है इन लोगों के बारे में? ये लोग उन बातों का ख्याल रखते हैं जो हर कोई नहीं रखता। ध्यान दीजिए इस स्लाइड पे क्या लिखा है कि पीपल डोंट केयर हाउ मच यू नो अंटिल दे नो हाउ मच यू केयर। लोगों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको कितनी और कैसी जानकारी है, बजाय इसके कि आप उन्हें कैसा फील कराते हो, कैसा महसूस कराते हो, ये उनके लिए लाइफ में ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So the first comfort, whenever you have a customer or a visitor or a new sales team in your or a new business deal going along, what is most important? कि उसका experience आपके यहाँ पर आने के बाद कैसा होता है, या आपकी वो बातचीत जो शुरू होती है उनके साथ वो उन्हें कैसा feel कराती है, क्या वो आप उन्हें comfortable feel कराते हो कि वो अपनी सारी बात आपसे हूबहू जैसा वो चाहते हैं वैसी रख पाए? If yes, then there is a lot of more things to come. So it's all about relationships. Now if you can understand the person well, if you observe him, if you realize ki inhe kya chahiye aur mujhse inhe kya chahiye, jab ye sari baatein hum karte hain to relationship develop hone lag jati hai. Dekhiye kuch rishte upar wala banata hai par kuch rishte hum banate hain aur un rishton ki buniyad bhi kuch aisi rakhi jati hai ki shuruaat bolne se hi hoti hai aur ye effective bolne se hoti hai. इफेक्टिव ऐसे बोलने से होती है कि आपने सामने वाले को इतना होमली इतना फील गुड फील कराया कि आज वो आपको अपना चाहे कोई भी धर्म कोई भी जाति हो कोई मायने नहीं रखता, बट दिस पर्सन इज रेडी टू बिल्ड रिलेशनशिप्स विद यू एंड नॉट फॉर वन इट इज फॉर अ लाइफ टाइम। आप बिजनेस एक बार करना चाहते हैं तो बेचिए, बखूबी सेलिंग स्किल्स रखिए बेचिए, बट अगर आप बिजनेस लॉन्ग टर्म में अच्छे लेवल पे अच्छे रिश्तों के साथ बनाना चाहते हैं तो डोंट फोकस ऑन सेलिंग, फोकस ऑन बिल्डिंग गुड रिलेशंस। दैट इज समथिंग व्हिच इज रियली गुड टू बी। कहने का मतलब ये कि आज मैंने ऐसे रिश्ते बना लिए कि आगे जाकर यकीन मानिए आगे जाकर आपको इन रिश्तों को ये बोलने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है कि भाई मुझे और बिजनेस चाहिए। आपको ये बताना नहीं पड़ने वाला सामने वाले को कि मुझे कैसा बिजनेस चाहिए। उसने आपको इतना अच्छे से समझ लिया है कि आप नहीं भी बोल वो भी उसे जब भी आपको आपके लिए लाइफ में अपॉर्चुनिटी मिलेगी यू विल बी द फर्स्ट पर्सन दिस पर्सन विल अप्रोच फॉर हिज बिजनेस। यस सो वी ऑल वांट टू लर्न दिस पावर ऑफ कम्युनिकेशन। यस तो ये थी छोटी मोटी आपकी इंडस्ट्री से रिलेटेड बातें कि कैसे हम लोगों को समझ सकते हैं और कैसे क्या। पर अब हम जो बात करने वाले हैं हम छोटी छोटी टेक्निक्स की फायदे की बातें करने वाले हैं जो हमारे पर्सनल लाइफ से लेके बिजनेस लाइफ और कम्युनिटी लाइफ के लिए सभी के लिए बहुत ही इफेक्टिव साबित होने वाली है। देखिए पहला स्लाइड, फर्स्ट इंप्रेशन डज मैटर। आप जब पहली बार किसी से मिलते हैं, आई रिपीट, आप जब
पहली बार किसी से मिलते हैं, लोग पहले आपको देखते हैं बाद में सुनते हैं. यू अंडरस्टैंड, यू आर सीन फर्स्ट देन हर्ड. एज इन पीपल विल ट्राई एंड जज यू द मोमेंट दे लुक एट यू. पीपल विल ट्राई एंड जज यू. ओके, ये ऐसे कपड़े पहनकर आया है, ये चलता ऐसे है, चेहरा स्माइलिंग है, नहीं है, नीरस है. दिमाग में पहले ही हम बहुत सारी कथन ढूंढना शुरू कर लेते हैं. आज आपके पास कोई पहली बार देखा से 15 में इनबिल्ट इमेज उसके दिमाग में बिठा लेते हैं कि क्या ये आदमी आसान होगा या बहुत डिफिकल्ट होने वाला है डील करने के. यस, बिलीव मी फ्रेंड्स, फर्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज द फर्स्ट इम्प्रेशन मैटर. तो बाद में सुनते बार मिले में नहीं होते हैं, पर कई बार हम उसकी फोटो को देखकर भी इतने जजमेंटल होते हैं कि हम ये सोचने लग जाते हैं कि सामने वाले का स्वभाव कैसा होगा. राइट, तो इस फर्स्ट इम्प्रेशन की चीजों में और क्या क्या आता है, चलिए हमसे आपके हाव भाव. हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं जिसकी शुरुआत फर्स्ट इम्प्रेशन से होती है, और वो फर्स्ट इम्प्रेशन आपके हाव भाव, आपके अपीयरेंस से होता है. आपने किस कलर को चूज किया है, भर गर्मी में अगर आपने बहुत गहरे रंग के कपड़े पहने हैं तो आंखें थोड़ी चौड़ाएंगी. अगर आपके बाल जो हैं जरूरत से ज्यादा बड़े हुए हैं, आपने कुछ कानों में पहन रखा है या कुछ टैटूज आपने लगा रखे हैं या जरूरत से ज्यादा एक्सेसरीज आपने हैंग आउट कर रखी है, तो शायद वो अच्छी. एवरीबडी लुक्स अपॉन यू एज अ बिजनेस पर्सन, सो योर एंटायर अपीयरेंस मैटर्स व्हेनेवर इट कम्स टू द फर्स्ट इम्प्रेशन. Yes, have a look. How does this look? A feeling of confidence. पहली जो बात है वो पहली बात जो है वो बात ही होती है. आपकी जो पहली नजर होती है ना वही decide कर लेती है कि आप कितना आगे तक जाने वाले. I'm being honest. I can show this. Smile matters. कुछ लोग अगर आप उनसे उनकी शादी के किस्से पूछेंगे तो वो जरूर आपसे ये कहेंगे भाई उनकी वो कातिलाना हंसी हमें मार गई. On a lighter note, yes. लाइफ में पहला कनेक्शन जो बनता है, यस डियर फ्रेंड्स, पहला कनेक्शन लाइफ में जो बनता है किसी भी दो अनजान व्यक्ति के बीच में वो होता है स्माइल. आप न पहले मुंह से भी नहीं बोलते हो, उसके पहले स्माइल जब एक्सचेंज होती है तब हमें ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि भाई दिस पर्सन इज वेरी कंफर्टेबल टू टॉक बिकॉज दैट स्माइल हैज गिवन लॉट ऑफ पॉजिटिविटी. You know, the smile is something which can win hearts. किसी भी व्यक्ति को एक नीरस चेहरा देखना कभी पसंद नहीं आता. What is most important is the smile. So whenever you are meeting somebody for the first time, keep in mind that your first impression should be with your appearance, and most importantly, your first connection will be built up with the smile which you put across. और उसके बाद आती है आपकी आंखें. अब जैसे बादशाह के यहाँ पे रफूगर था और उसने उनकी आंख कान और उसके ऊपर कमेंट किया था, वैसे हम आपके आई कांटेक्ट के बारे में बात करने वाले. आंखें जो है कहते हैं, चाहे मुंह में जबान में कुछ गलती क्यों ना हो पर आंखें जो है वो सच बयां करती है. यस, इफ यू पुट अ थम्स अप इन योर रिएक्शन बॉक्स इफ यू अग्री विथ मी. कहते हैं आंखें सच बयान करती हैं. अगर आप मुझसे सहमत हैं तो मुझे करके बताइए, मुझे यकीन हो जाए कि आप मुझे ध्यान से सुन रहे हैं. मोटू काम, ग्रेट, थैंक यू. तो कहते हैं कि आंखें जो हैं वो सारा सच बयान कर देती हैं. आई कांटेक्ट जिसे हमने यहाँ लिखा है का मतलब होता क्या है? आई कांटेक्ट ऐसा नहीं होता कि हम किसी को घूर कर देखें. आई कॉन्टैक्ट एक कनेक्शन बनाने वाली बात होती है. आई कॉन्टैक्ट वो होता है जिससे एक ट्रस्ट एस्टैब्लिश होता है कि सामने वाला व्यक्ति मुझे देखकर बात कर रहा है. चाहे दो लोगों के बीच की बात हो, चाहे एक भरी सभा की बात हो. जब फॉर एग्जाम्पल आज मान लीजिए मैं एक स्पीकर हूँ, अगर हम आज ऑनलाइन नहीं होते और ऑफलाइन होते और हमारे एक बड़ी सभा बैठी हुई होती और हमें सिर्फ अगर लेफ्ट को देखकर बात कर रही होती या सिर्फ राइट को देखकर बात कर रही होती तो कैसा लगता? बीच में सोचती लैपटॉप की देखती है, बीच में तो देख ही नहीं रही है, तो एक अच्छी फीलिंग तो नहीं बनती. राइट, सो व्हाट इज इम्पॉर्टेंट इज इन योर ऑडियंस और इन योर पर्सनल इंटरपर्सनल कॉन्वर्सेशन
योर आई कॉन्टैक्ट शुड बी अ मस्ट थिंग. सामने वाले को ये महसूस कराना जरूरी है कि हमारा ध्यान केवल और केवल उस पर है. इसलिए जो है आई कॉन्टैक्ट को बहुत ही जरूरी माना जाता है किसी भी कॉन्वर्जेशनल स्किल के लिए. राइट, कहते हैं नजर नजरों से नजारे बदल जाते हैं. बातें हैं कि हम कैसे इफेक्टिव अच्छे से सीख जो है बहुत अच्छे लगते हैं और कुछ जेस्टर्स हमें बहुत बुरे लगते हैं. अगर कोई भरी सभा में मुझ पर ही उंगली उठाए कैसा लगेगा, खराब लगेगा. यस, सो यू हैव टू वॉच आउट दैट यू शुड नॉट डू सच जेस्टर्स व्हिच डजंट यू नो गिव यू अ गुड डेकोरम एंड प्लस इट एम्बैरेसेस द अदर पर्सन. कुछ पहले हाथ उनका यहाँ पे आता है, फिर धीरे धीरे थोड़े टेढ़े होने लगते हैं, फिर टेबल पे रेस्ट करके कई बार तो टेबल पर ही लेट जाते हैं. कुछ लोग जो है आते हैं तन तना के बैठते हैं अपने चेयर पे और पॉकेट्स में हाथ डालकर उन्हीं में रखकर बात करते हैं. एटीट्यूड. कुछ लोग जो है अपना सोच विचार में चल रहे होते हैं. आप थर्ड स्लाइड देखिए, इसमें कुछ लोग जो सोच विचार में होता है लिटरली अपने बालों में हाथ डालकर खुजली कर रहे होते हैं. कुछ लोग ये नहीं पूछते कि यहाँ पर ये अलाउड है या नहीं है. कुछ लोग अपने हाथ में सिगरेट यूज कर लेते हैं, कुछ लोग मोबाइल भी यूज कर लेते हैं. ट्रस्ट मी दिस मोबाइल इन अ वेरी प्रोफेशनल मीट इज वेरी वेरी रॉन्ग यूज. कोशिश कीजिए कि जब भी आप किसी प्रोफेशनल मीटिंग में हैं, अगर अर्जेंट हो तो पूछ कर कर लीजिए, वरना मोबाइल का यूज मत कीजिए. इट्स अ रॉन्ग जेस्टर टू मेक. सो जेस्टर्स कैन मेक यू और ब्रेक यू. जेस्टर्स कैसे होने चाहिए? जेस्टर्स पॉजिटिव नोट के होने चाहिए. अगर हम किसी दो लोगों के बीच में बातचीत हो रही है तो सामने वाले को ये लगना चाहिए कि आप उन्हें बखूबी सुन रहे हैं और उसको सुनने के लिए आप वो बोल रहे हैं. आप कुछ बोल तो नहीं सकते बट उनको ये एहसास दिलाने के लिए कि आप सुन रहे हैं, आपको एक छोटा सा नॉड अपने सर का उन्हें जरूर देना है, एक स्माइल पास करना है, एक पॉजिटिव नोट पे देना है ताकि उन्हें ये लगे कि हाँ भाई मेरी बात को सुना जा रहा है. यस, तो जैसे कि मैंने कहा कि जेस्चर हमें पॉजिटिव चाहिए, वैसे ही हमें अपनी बात भी बड़े ही पॉजिटिवली और एंथुजियास्टिक तरीके से रखनी आनी चाहिए. पॉजिटिव और एंथुजियास्टिक का मतलब क्या बताइए. आज अगर मुझ में जोश नहीं होगा बोलने का तो आप में भला सुनने का कैसे होगा, राइट? वैसे ही बात हमारे सेल्स टीम की हो चाहे हमारे बिजनेस डील की हो, जब एनवायरनमेंट में बहुत सारी पॉजिटिविटी होती है तो कई बार आई एम श्योर बहुत लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा कि एक बिजनेस डील की जगह दो हो जाती है. And that's like a beautiful day. और आप उसे इतना खुश महसूस करते हैं कि बात हम एक करने की गए थे और हम दो डील कर आए, बड़ा अच्छा लगता है. बात होती है कि आपने वो बात कितनी खूबसूरती से रखी, कितना पॉजिटिव नोट पे काम किया और कितना एंथुजियाज्म दिखाया उसको करने के लिए. देखिए काम सभी करते हैं, सबका जो जो अपना पसंद का काम है काम सभी करते हैं, बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली वी नीड टू अंडरस्टैंड कि हम उसको कितना पॉजिटिवली और एंथुजियास्टिकली. तो आज के बाद एवरीबडी व्हेनेवर यू आर टॉकिंग, यू आर स्माइलिंग, डूइंग शोइंग जेस्चर्स आल्सो, मेक श्योर यू शो एंथुजियाज्म एंड पॉजिटिविटी. नाउ वी आर मूविंग टू द वर्बल पार्ट ऑफ इट. अब हमने बात की थी, अगर आप मेरी फर्स्ट स्लाइड पे आते हैं, चलिए मैं आपको एक बार दोबारा पीछे लेकर जाती हूँ कि जब हमने कम्युनिकेशन की बात शुरू की थी तब यहाँ पर एक सर्कल देखिए, सर्कल में लिखा हुआ है कि हमारे जब हम बात करते हैं 55% हिस्सा जो है हमारे नॉन वर्बल बॉडी लैंग्वेज के ऊपर डिपेंड करता है. नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का होता है जो ज्यादातर हमारी बॉडी लैंग्वेज के ऊपर डिपेंड करता है. और 38% वाला जो हिस्सा है वो होता है कि हम किस तरीके से अपनी बात को रखते हैं. और केवल 7% हिस्सा उन चीजों का होता है जो सिर्फ हमारे शब्द होते हैं. तो बताइए, शब्द इंपॉर्टेंट तो हैं पर केवल उनका हिस्सा 7% है.
ज्यादा किस पर डिपेंड करता है? ज्यादा इस पर डिपेंड करता है कि हम उस बात को कितनी अच्छी तरीके से रख रहे हैं। तो अब हम ये समझेंगे कि जब हम बोलने पर आते हैं तो हमें किस तरीके की चीजों का ध्यान रखना है। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली द वर्ड्स, जो 7% वाले वर्ड्स है वो भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उन्हीं पे वजन आपका जो है वजन बना हुआ है। कहते हैं कि आप किस तरीके से बात करते हैं, वट एवर द वे यू टॉक, योर इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल्स डिसाइड्स वट काइंड ऑफ एन इफेक्टिव पर्सनैलिटी यू आर। सो फॉर दैट रीजन वट इज इम्पॉर्टेंट इज द चॉइस ऑफ वर्ड्स यू डिसाइड टू यूज इन योर लाइफ। नाउ वट काइंड ऑफ वर्ड्स? द करेक्ट वर्ड्स, द वर्ड्स विच आर फोकस्ड टूवर्ड्स योर सेल्स और योर प्रेजेंटेशन और फॉर दैट एनी अदर मैटर, राइट? अब जिन शब्दों का चयन आप करते हैं उन पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, क्योंकि कहते हैं शब्दों में जान होती है, इन्हीं से दुआ, इन्हीं से अजान होती है, ये समुंदर के वो मोती है जिससे इंसान की पहचान होती है। यू गॉट इट राइट। बट एट द सेम टाइम यू नो देयर इज अ डिस्क्लेमर हियर, डिस्क्लेमर ऐसा कि आप यकीन मानिए कि बाण से निकला हुआ तीर, समुद्र में फेंका हुआ पत्थर, घड़ी से निकला हुआ समय और मुंह से निकले हुए शब्द कभी वापस लौट कर नहीं आते। सो व्हेनेवर यू आर यूजिंग वर्ड्स, बीट फॉर अ पर्सनल रिलेशन और बीट फॉर योर बिजनेस रिलेशंस, माइंड दैट एवरी वर्ड हैज टू बी यूज्ड वेरी वेरी डिलिजेंटली। यू मस्ट नॉट रिग्रेट on the choice of a particular word. You must be happy, and in fact you must make others happy for that matter, right? So the choice of words will decide how far you go ahead. Ab choice of words ki baat to humne kar li ki hame bahut acche choice of words karne hain, hame you know what you have to do is you have to collect those words and frame them well. Hum kis tarike se unhe frame karte hain aur ultimately jo sabse zyada matter karta hai ki hum use kis tarike se present karte hain. जब हम प्रेजेंटेशन की बात करते हैं सो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच मैटर्स इज द टोन, किस लहजे में हम बात कर रहे हैं। नाउ आई हैव एन एक्टिविटी फॉर एवरीबॉडी, आर यू रेडी? इफ यू आर रेडी देन जस्ट टाइप रेडी इन द चैट बॉक्स, कम ऑन फास्ट। अब हम वर्चुअल लर्निंग पर हैं तो हम ज्यादा कुछ तो नहीं कर सकते, बट एक रिक्वेस्ट है, व्हाट यू हैव टू डू इज there is one beautiful letter, there's a beautiful word which is called as no, no. अब आपको करना क्या है? अगर मैं आपसे कहूं no शब्द को तीन तरीके से बोलना है तो आपके दिमाग में क्या क्या आ रहा है, दिमाग में रखिए। अब ये एक्टिविटी आपको खुद ही करनी है क्योंकि ये ऑनलाइन का जमाना है, आत्मनिर्भरता राइट सोच लिया, ग्रेट। तो अब देखते हैं कि अगर हमें कोई तीन तरीके से नो बोलना होता तो हम कैसे बोलते। तो अगर मैं बहुत ही सोच कर नो बोलती तो हो सकता मेरा जेस्चर ऐसा होता और मैं ऐसे सोच रही थी नो, यू गेट दिस, दिस इज द फर्स्ट नो। आई मीन आई एम लाइक गिविंग अ थॉट, माय हैंड इज गॉन अप, आई एम थिंकिंग एंड आई एम सेइंग नो लाइक दिस, राइट? और दूसरी बार हो सकता है मैं गुस्से में हूं और मैं बहुत ही तेजी खाकर बोलूंगी, सो हाउ विल आई से नो, एकदम क्लियर बहुत तेजी खाके नो, थोड़ा आवाज में भी पिच थोड़ा सा हाई करके हमने बोली। और तीसरी बार बड़े ही बोल्डली, बड़े ही क्लियरली हमने कहा नो, हमने ना किसी को हर्ट किया, हमने ना किसी को ऑफेंड किया, ना डिफेंड किया, बस हमने सिंपलली कह दिया नो। सो डू यू अंडरस्टैंड? एवरी वर्ड is dependent on the tone in which it is used. हमारी बातों से ज्यादा जो है हमारी टोन मैटर करती है डिसाइड करने में कि हम सामने वाले को इम्प्रेस करेंगे या फिर हम उसे खफा करेंगे। चॉइस हमारी है। So what we have to do is whenever we are delivering our thoughts, we have to mind our tone for that. Yes, everybody, because that is something which is going to decide the end result. And at the same time, here I would like to add is that any business, be it any business, it doesn't have a proper protocol of language. कहने का मतलब कि business की कोई ज़बान नहीं होती, चाहे आप हिंदी में बोलिए, चाहे English में बोलिए, चाहे उर्दू में बोलिए, चाहे मराठी में बोलिए, चाहे आप कन्नड़ में बोलिए या मराठी में बोलिए, किसी
लैंग्वेज समझ आनी चाहिए कि आप उससे क्या चाहते हो और वो आपसे क्या चाहता है. दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच ऑल ऑफ अस हैव टू टेक केयर. यस, सो कमिंग टू द मोस्ट पावरफुल लर्निंग्स ऑफ द डे. अब हमने जब बात की कि हमने नॉन वर्बली ये बातों का ध्यान देना चाहिए, तो जब हम वर्बली बात करते हैं तो एक व्यक्ति जो सबसे ज्यादा सही कम्युनिकेशन के लिए पहचाना जाता है, अब मैं आपसे कहूं कि एक व्यक्ति जो सबसे ज्यादा सही कम्युनिकेशन के लिए पहचाना जाता है, तो आप एक बार के लिए अपने दिमाग में एक ऐसा व्यक्ति लाइए, जब भी आपको कोई परेशानी होती है या जब भी आप किसी उलझन में होते हैं या जब भी कोई मसला आपके लाइफ में आ जाता है या दो लोगों के बीच में लड़ाई हो गई होती है अनफॉर्चुनेटली, तो आप उस व्यक्ति को लुक अपॉन करते हैं कि वो आपके इस झगड़े को या इस मसले को सॉल्व कर देगा. आई गिव यू 5 seconds टू थिंक अबाउट सच अ पर्सन. सोच लिया, अब बताइए वो व्यक्ति कैसा था. दिमाग में, आपको अपने दिमाग में ही जवाब देना है. वर्चुअल वेबिनार्स, यू नो. So this person whom you immediately could think of in your mind, now this person is a person who's unbiased. उनके दिमाग में कोई भी biasness नहीं है. वो जो सही है बस उनके लिए सही है. कहने का मतलब वो किसी की तरफ bias होके जवाब नहीं दे रहे. वो honest है अपने decision. वो सिर्फ सच के लिए ही बात करते हैं. So if everybody looks upon that person, I'm sure that you would also like yourself to be looked upon when something happens in your life. I'm sure हर व्यक्ति यहाँ जो मुझे सुन रहा है उसको ये आशा जरूर होगी कि जीवन में कुछ भी हो जाए, किसी के भी हो जाए, तो वो मेरे पास आए, और अगर वो मेरे पास आता है तो उसे ये यकीन हो जाए कि हाँ मुझसे सही जवाब मिलने वाला है. फॉर एग्जाम्पल की अगर कोई मसला है और कोई इरफान सर के पास जाता है, I'm sure इरफान सर बोलेंगे ये सही है और ये गलत है. क्लियर डिनोटेशन है, फिर उसमें किसी को बुरा मानने की भी बात नहीं है, क्योंकि जो सच है वो सच है. यस, सो इफ यू आर क्लियर, इफ यू आर बोल्ड, इफ यू आर ऑनेस्ट, नोबडी इन योर लाइफ कैन एवर डाउट ऑन यू. देखिए, लाइफ में जो सारी प्रॉब्लम्स आती है ना, जो एक्सेप्टेंस नहीं होती, बहुत लोगों में एक्सेप्टेंस नहीं होती. हमें कभी कुछ भी बोला है, कुछ कभी कुछ लाइफ में होता है, तो हम नॉर्मली एक नॉर्मल व्यक्ति का जो जवाब होता है वो क्या होता है कि मैंने उसने ऐसा किया इसलिए ऐसा हुआ. सो व्हाट इज हैपनिंग इज यू विल ऑलवेज प्ले अ ब्लेम गेम. यू विल नेवर लाइक टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ व्हाटएवर हैपेंड. यू वुड नेवर लाइक टू कम इनटू द एक्सेप्टेंस मोड ऑफ समथिंग रॉन्ग हैविंग बीन हैपेंड. सो व्हाट यू विल डू इज यू वर रिस्पॉन्सिबल, यू डिड दिस बिकॉज यू सेड दिस, दैट्स द रीजन दिस हैपेंड. सो नाउ if you're looking for an effective communication tip and technique from my side, my dear friends, start shifting this technique of calling from you to I. It's very important. And I'm telling you, ye jitna dikhne mein aasan dikh raha hai, utna hi particularly practical life mein mushkil hai. It says it needs guts, time and patience to come into this technique. हम किसी के लिए भी आराम से तुम ऐसे ही हो, तुम हमेशा ही ऐसे करते हो, तुम्हारा पहले भी ऐसे ही हुआ था, तुम्हारा इस बार भी ऐसा हुआ, कितने आसानी से हम बोल देते हैं, है ना. पर हम किसी चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पसंद नहीं करते. सो इफ यू वांट टू लर्न द मोस्ट इफेक्टिव टेक्निक ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन, वन मोर टिप फ्रॉम माई साइड डियर फ्रेंड्स, स्टार्ट शिफ्टिंग योर सेल्फ फ्रॉम यू टू आई. जो अब तक आप तुम कर रहे थे उससे आपको निकल कर आना है और आपको कहना है मुझे ऐसा लगता है, मेरा ऐसा मानना है, अगर ऐसा करते तो शायद ऐसा होता. यू हैव टू बी सजेस्टिव, यस, एंड नॉट पॉइंटिंग आउट टू एनीबडी. अब आज हमने बहुत सारी बातें नो को लेके कही है. यस फ्रेंड्स, तो आज एक टिप और मुझसे लीजिए कि जिस काम को आप नहीं कर सकते या काफी हद तक आप मतलब करने भी लगेंगे तो काफी हद तक कुछ अधूरापन रहेगा या कहीं पर भी आप कॉन्क्रीट नहीं हो पाएंगे. सो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एक शब्द हमें सीखना बहुत जरूरी है जो है नो. लेट अस ऑल लर्न टू बी क्लियर, कंप्लीट, कंसाइज, कॉन्क्रीट इन डिलीवरिंग आवर नो. हमें अगर बोलना ही है तो हम अपने अपने जो कॉन्वर्सेशन है उसमें इतनी स्पष्टता रखें
कि किसी को कोई भी ambiguity उसके दिमाग में नहीं रहनी चाहिए. So if you are learning to say no, what happens is you are doing justice to both yourself and the other person. Now I'll talk about how you're doing justice to yourself. अगर आज मैं किसी चीज के लिए ना कह रही हूँ, इसका मतलब मैं अपने सेल्फ एस्टीम को ऑनर कर रही हूँ. कहने का मतलब कि आज हो सकता है मेरे लिए इस काम, जो भी पर्टिकुलर काम है, उस काम से जरूरी कुछ और चीज है, और अगर मैं दूसरे काम के लिए हाँ बोलती हूँ तो शायद मैं वो पहले काम को तरीके से या कायदे से नहीं कर पाऊंगी. तो कम करना या खराब तरीके से करने से बेटर है कि मैं उस काम के लिए मना करूँ. एक बार बुरा तो लगेगा, बट एट द एंड ऑफ द डे इट विल गिव यू लॉट ऑफ रिलीफ कि थैंक गॉड मैंने आज उसको उस काम के लिए मना कर दिया. यस, सो इट इज, इट मे साउंड डिफिकल्ट, बट इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट टू से नो. सामने वाले को भी क्या लगेगा कि यार हमेशा तो ये करते हैं पर आज डेफिनेटली कोई जेन्युइन रीजन है इसलिए उन्होंने ना कहा है, पर देखो कितने अच्छे इंसान हैं, नहीं होता है और मना कर दिया, बीच में काम लेकर फंसाया नहीं मुझे. यस, सो इट्स नॉट गोइंग टू, यू नो, इट्स नॉट गोइंग टू अफेक्ट यू इन एनी वेज. इट इज गोइंग टू एड लॉट ऑफ पॉजिटिविटी टू योर लाइफ ओनली. इवन इफ यू से द नेगेटिव वर्ड नो, इट विल स्टिल ब्रिंग लॉट ऑफ पॉजिटिविटी. One more beautiful tip and technique. अगर आपको मेरे दिमाग का पता है और मुझे आपके दिमाग का पता है तो फिर बात ही क्या है. Exactly. This is the meaning of empathy. सामने वाले के शूज में जाकर देखिए. जब भी कोई बात है या जब भी कोई पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर कोई डिस्कशन चल रहा है या कोई आपकी तरफ से कोई तर्क वितर्क हो रहा है, सामने वाले के शूज में जाकर आप एक बार देखेंगे. You will be able to realize what he exactly wants, and this is what we call as empathy. The moment I can get into the shoes of somebody else, I will have a good feeling. Okay, this is a particular problem, and that's the reason this is happening. So what we all have to do is we must have empathy for everybody. If you have an empathy, you will always be honored because you are in consideration of the other person. हमने सामने वाले व्यक्ति की problem को consider किया. या प्रॉब्लम नहीं भी है तो भी हम उसे समझने की कोशिश तो कर रहे हैं. और कई बार इस समझने की कोशिश में हम थोड़े से जजमेंटल हो जाते हैं. तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छा सा टिप और है मेरे पास कि जब तक आपको लगता है कि चीजें आपकी एंड पे क्लियर नहीं है, सो व्हाट वन कैन डू इज यू हैव टू कीप आस्किंग क्वेश्चंस. आप क्वेश्चन पूछने में तो कोई बुराई है नहीं कि साहब मुझे नहीं समझ में आई कोई चीज, तो हम दोबारा पूछ सकते हैं. सर मुझे थोड़ी ठीक से समझ नहीं आई, क्या आप दोबारा कह सकते हैं उस बात. बट हाँ, यहाँ पर एक बात बहुत जरूरी है कि जब उस बात को आप पूछ रहे हैं तो आप कितने पॉजिटिव तरीके से पूछ रहे हैं और कितना हंसमुख चेहरा, स्माइलिंग फेस रखकर पूछ रहे हैं, दैट इज मोस्ट रेलेवेंट. सो व्हाइल यू आर एम्पथाइजिंग ऑल्सो कीप इन माइंड दैट इफ यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड समथिंग, प्लीज पोस्ट क्वेश्चन, मेक थिंग्स क्लियर. व्हेन यू मेक थिंग्स क्लियर, it gives the other person a wonderful feeling that yes, you're trying to understand him. Yes, aur isi ke sath I would like to tell one more thing. Humne baat kari, humne verbal baat kari, humne non verbal baat kari, humne consideration, understanding, empathy ki baat kari, but ek pure conversation mein, ek pure communication mein jo sabse important baat hai wo hai sunne ki. Hum mein se bahut sare log hain jo sunte to hain, राइट पर कैसे सुनते हैं कि आप मुझसे कोई बात कर रहे हैं और मैंने क्या किया, अपना फोन उठाया और हाँ हाँ ठीक है, और हो सकता है कभी मैंने अपनी घड़ी की तरफ देखा और हाँ कोई कुछ बोल रहा है और हमारा ध्यान कहीं और है. आप में से कितने लोग इस तरीके से सुनते हैं? नहीं सुनते हैं तो बहुत अच्छी बात है. बट अगर गलती से भी इस तरह की आदत है आपको सुनने की तो प्लीज उसे बदल डालिए. इट डस नॉट गिव यू अ गुड इम्प्रेशन. इनफैक्ट देखिए, जब दो लोगों के बीच में कॉन्वर्जेशन हो रहा है तो आमने सामने ही होना चाहिए. जब आपकी आंखों से आंखें नहीं टकरा रही, इसका मतलब आपके सुनने में कहीं ना कहीं कोई गैप आने वाला है. बट जब आप किसी को पूरे दोनों कानों से सुनते हैं, एंड आई एम टेलिंग यू इट्स एक्टिव लिसनिंग, सिलेक्टिव लिसनिंग नहीं. सिलेक्टिव लिसनिंग हम सिर्फ अपने मतलब की बात सुन रहे होते हैं. जब हम एक्टिव लिसनिंग कर रहे होते हैं तो जब हम सामने वाले को ये पूरा यकीन दिला देते हैं कि मैं आपको ध्यान से सुन रहा हूँ, तो इन बिल्ट उसके मन में भी आपके लिए एक ट्रस्ट डेवलप होता है. और वो ट्रस्ट ऐसा होता है
कि उसे लगता है कि कोई ऐसा है जो मेरी बात को समझ रहा है, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके जिसके ऊपर मेरे इमोशंस में लेट आउट कर सकता हूँ. एंड डू यू नो दिस, आई एम श्योर सबने सुना है कि किसी को अपनी बात कहने से अपना मन का बोझ हल्का हो जाता है. तो कोई व्यक्ति अगर आपकी बात को ध्यान से सुन रहा है तो आपके अंदर का थोड़ा बहुत भी कोई मेंटल टेंशन या कोई भी स्ट्रेस है तो वो आधा से ज्यादा तो वहीं रिलीज हो जाता है. तो लाइफ में एम्पैथी के साथ साथ एक लिसनिंग भी बहुत हमें ध्यान से करनी चाहिए कि जब हमें कोई कोई कुछ बात कह रहा है तो हमें उसे इतने ध्यान से सुननी चाहिए ताकि उसे लगे कि हाँ, एक आप दुनिया में एक ऐसे व्यक्ति हो जो उसे अच्छे से समझते हो, सुनते हो और हर तरीके से उसके बात को समझने में इजी फील हो. कहने का मतलब ये कि यू फील इजी टू टॉक टू हिम एंड ही फील्स इजी टू टॉक टू यू. So this is more about learning things on effective communication. Thank you so much, everybody. It was a pleasure to be here. And now I open the round for question answers. So anybody has any questions, you can always ask me. बहुत बहुत शुक्रिया सोनिया मैम, बहुत अच्छा सेशन गया आपका, बहुत अच्छा लगा सुनने में और मतलब बहुत नॉलेजेबल सेशन था. अब मैं इस सेशन से रिलेटेड किसी के कोई भी क्वेश्चन आंसर हो तो प्लीज आप चैट बॉक्स में या क्वेश्चन आंसर बॉक्स में आप लिख सकते हैं. ओके, सो एक कोई गौरव भंसाली जी हैं, वो लिखते हैं कि मैम आई अग्री विथ योर व्यू बट आई बिलीव समटाइम्स टू लर्न न्यू थिंग्स एंड ग्रैब अपॉर्चुनिटीज वी नीड टू से यस, हाउ डू वी डिफरेंशिएट. ओके, सो हाउ इम्पोर्टेंट इज द वोकैबुलरी. अमेजिंग, थैंक यू सो मच. आपको प्रेजेंटेशन कराया, थैंक यू सो मच, बट आई वुड लव टू आंसर ऑल योर क्वेश्चन. सो कमिंग टू मिस्टर बंसालीज क्वेश्चन दैट यू नो यस भी बोलना पड़ता है. तो देखिए यस बोलने में क्या होता है, समटाइम्स यू नो देयर इज अ यस मैन, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन अ यस मैन. एक यस मैन जो है वो एक पैसिव आदमी समझा जाता है, एज इन लाइक यू नो यू आर रेडी ऑलवेज, मतलब मैं आपसे चाहे कितना भी काम कराना चाहूँ आप एक रेडी मोड में रहेंगे. अब जब एक बार आपको आपने अपना ये मोड दे दिया फिर अगली बार आप न तो उसके उस मोड से बदल सकते हैं और किसी दूसरे मोड में जा सकते हैं. सामने वाला आपको वैसा ही कंसिडर करने वाला है कि ये सिर्फ काम वाला आदमी. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन एक यस मैन को हमेशा रखना पसंद करेगी. इसलिए प्लीज इवन आप अगर मैनिपुलेशन के तरीके से यस कर रहे हैं, आई डोंट नो हाउ यू फाइंड इट गुड बट इन द लॉन्ग रन इट इज नॉट गोइंग टू हेल्प यू. सो प्लीज ट्राई एंड बी एज क्लियर व्हाट यू वांट. यस, ओके, सो आई वांट कपिल हैज आस्क्ड मी टू मेक हिम द होस्ट. आई विल डू दैट जस्ट अ बिट. And anyone for question and answer? Yes, so ek portion aur hai vocabulary ke upar. So just a minute. So ek question ye pooch raha vocabulary ke liye aapko karna kya hai ki humne jab kaha ki shabdon ke upar bahut importance hoti hai ki aap jab kisi se baat kar rahe hain to jin shabdon ka chayan aapne kiya hai wo aapki personality define karte hain. So how to improve a vocabulary is you can watch English movies, subtitles mein aati hai English movies. You can read newspapers. You know, every time you interact with people, just listen to something new somebody talks about. और आपको लगता है कि इसने ये particular शब्द इस बात के लिए कहा, it was so nice. But important ये है कि आप उन शब्दों को केवल सुने नहीं, उसको use करने की भी आदत डालिए. So you use it once, twice or thrice. In the long run, I'm sure you will be able to, आपको habit हो जाएगी उस चीज को use करने की. जस्ट अ मिनट, मुझे आपको होस्ट बनाना है कपिल को. जस्ट अ मिनट, एनीबडी एल्स? मैम क्वेश्चन है मिस्टर जहीर हसन साहब का, प्लीज देखिए उसको. एज यू हैव सेड लॉक फर्स्ट इंप्रेशन इज लास्ट इंप्रेशन, इसको मैम एक बार इनके क्वेश्चन का जवाब दीजिए प्लीज.
तनिया मैम आप सुन रही हैं मुझे? So, I think there was a question ki what is important thing to be focused on? What is the most important thing to be focused on in a presentation? So I'll just give me a minute. Sir, मैंने वो host change कर दिया है इरफान sir. Thank you, ma'am. Ma'am, कुछ questions हैं उनके. So, right. So, just a minute. Too many questions here. Just a minute. Right. So, when this question is here, ki, you know, how to, in a, what you have to do in a presentation? See, a presentation, you know, whenever you draft a presentation, you must be clear with what you want to let the other person know. So, if those thoughts are clear in your mind that what you want the other person to know, you have to decide to make a flow chart of it. I'm sure you know what a flow chart is. तो फ्लो चार्ट में होता क्या है? फ्लो चार्ट में ऐसा होता है कि आपको जो है अपने बिजनेस के मेन पॉइंट्स को हाईलाइट करना होता है, आपको अपने क्रेडेंशियल्स को हाईलाइट करना होता है, आपको अपने एक्विलेज को हाईलाइट करना होता है, आपको अपनी हर वो बात को हाईलाइट करना होता है जो आपको लगता है कि सामने वाले के ऊपर एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करने वाली है. तो यू नो दिस इज अनदर something very big. I will not be able to sum up so छोटे time में नहीं बता पाऊंगी, but yes, if you know your business clearly, if you can break it into chunks, you know how you will impress the other person, what are the first thing you will be able to say, what will be the second thing, what will be the third thing, as in you start with the business, as in you give the details, as in you talk about your achievements, and you talk about your vision and mission. So I think it makes a good presentation. Any more questions? How to curb fear of failure? Okay, this is a wonderful question. Fear and the fear will fear you. अगर हम डर को डर से डरेंगे तो हमेशा डर सताने वाला है. तो डर, देखिए डर जो है, मैं एक बहुत स्पष्ट बात कहती हूँ कि दुनिया का कोई भी व्यक्ति आपके दिमाग का डर निकाल नहीं सकता. जो निकाल सकता है वो है केवल और केवल आप. It is only you who can initiate to get the fear out in of your life out. Now how you have to do is, see, कुछ बोलते हैं कि या तो डर के भाग लो और कुछ बोलते हैं कि नहीं, या तो डर कर डट कर उसका सामना करो. So what you have to do is face it. हो सकता है कि पहली बार आपको परेशानी हो, दूसरी बार परेशानी हो, और पहले दो experience के बाद तीसरी बार चौथी बार यकीनन आप successful हो. So keep trying and the fear will go. That is for sure. Any more questions? So I think there was a somebody asked me to speak in English also. I'm so sorry, but looking at the audience, yeah, I had to get in English, but I hope I was able to convince. Yes, sir. I think I have answered all the questions. I think सबके question and answer हो गए. जी सर. Thank you, Sonia ma'am. अब मैं हमारे इशरे के chapter के बहुत senior person Mr. Amit Kakkar साहब को बुलाना चाहूँगा. Most senior person, Kakkar sir, please welcome for word of thanks. Namaskar Kakkar sir, pleasure to meet you sir, virtually. Thank you Sonia ma'am, thank you very much. And today you have carried out a very successful webinar on leadership, on this communication skills. But you also spoke simultaneously about most of the other things like leadership, and it was there inside your talk. And I was so happy, and I was just hearing your every word very patiently. Okay. I was so happy that you possess a very deep knowledge on this communication. First thing which you told about that about 58-60% is your non-verbal communication, then part of the verbal communication. Yeah, I also heard about it, but what you said, the third part make a great indent in my mind, and that was the words. And though the words comprise only 7% of it, but I came to know about the third part today only through you. From today onwards, I will always try to use these words very cautiously, because though it's a very small content, but it makes a very great difference. And
One thing which you told was, and everybody and every young people should understand, is that agree to disagree. Yeah, this is a wonderful quote which you have made. And my favorite word which you spoke about is empathy. And I always speak whenever I go to a gathering and to my juniors and to my subordinates, I always try and explain them this word empathy, which means put your leg in other's shoes. So it makes a great difference if our young leaders and other things understand this word empathy. It will bring a great change in their life. And one thing you told about that appearance and speaking, appearance really makes a very great impression when we see somebody. Like I am seeing you through your face and through your dressing sense, I can make out what type of lady and what a fine lady you are. So I am not, but through your facial expressions, through your gestures, through your dressing sense, I am just conciling in my mind that yeah, you are a wonderful lady. And so it makes really a great difference. And third thing, one of the important thing which you explained was about a difference of between a yes man. You emphasize this thing very deeply. And again, the vocabulary improvement which you told, I have written all each and every word which you told. I have made a notes of them. And one thing which you spoke clearly was that people will remember you not for what you speak, but how you make others feel. Really, this is a wonderful statement. And it is a similar statement which I have heard somewhere, that first understand others, then to be understood. So this is the same thing which I really gave a great respect for the various quotes which you make. And I think the every member, every participant will try to use these things in their life so that they can make their life very beautiful. And you answered, you were very instrumental in answering the question answer session, and you tried your best to answer every question which was asked by the participant. And a very good quote in the end which you spoke, really it touched my heart, was that only you who can initiate to free fear from you. It's a great quote. I may not be main words ko shayad ho sakta hai ek do words miss kar gaya hu, lekin main isi ko hi hindi mein ek dusre tarike se hi bolta hu. Wo ek word hota hai mera ki aapke karma hi aapke bhoot hote hain. तो हम जो कर्म करते हैं वो ही हमारे भूत होते हैं, उन्हीं भूतों से ही डरते हैं. दैट इज व्हाट इज फियर ऑल अबाउट. एंड थैंक यू मैम, थैंक यू सोनिया जी एंड फॉर योर एक्सीलेंट वेबिनार. आई थिंक व्हाटसोएवर द पार्टिसिपेंट्स हियर मस्ट हैव लर्नड एंड देयर लाइफ मस्ट चेंज. दैट डेफिनेटली विल ब्रिंग अ स्मॉल चेंज. After hearing your webinar, thank you very much. Thank you. I'm honored, and you took my words so. I mean, the notes can make me realize that, of course, you heard every bit of it. Thank you so much. Madam, not me, but every participants have learned a lot from you. It may be a small number, but you have changed the life of about 61 participants which have participated in this. So I thank you once again. I thank again to my young CWC team, Irfan Bhai, Kapil, my president Kishan Khatri, and Surbi, who was assigned to give you thanks, it was my opportunity to give you thanks. So thank you very much, ma'am. Thank you. I'm definite we will call you in one of our personal meeting, one of our seminars, so that we can hear you in person. And thanks a lot. Thanks, Chapter, once again for organizing such an excellent webinar. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, Kakkar sir. Thank you, sir. Thank you, Kapil sir. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, Kishan sir. End the session now. Thank you so much. Thank you. Thank you, sir.